हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, अगर आपको किसी ने व्हाट्सएप पर जो है वॉइस मैसेज सेंड किया है और जब आप इस पर क्लिक करके जो है सुनने की कोशिश करते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो आवाज़ है वह नहीं आती है। आपने जो है अपनी पूरी वॉल्यूम को जो है अप करा हुआ है, इस तरह से पूरी वॉल्यूम आपने तेज़ करी है, उसके बावजूद इसमें जो है आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों, इसके पीछे का क्या कारण है और कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हैं, कैसे इसको सोल्व करें, आज की इस वीडियो में जानेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आप सभी क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप सभी को जो व्हाट्सएप है यहाँ से बैक आ जाना है। अब देखिए, यहाँ से बैक आने के बाद आप सभी के सामने यहाँ पर जो है देखने मिलेगा काफ़ी ऑप्शंस। आपको यहाँ पर जो व्हाट्सएप है इस पर ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है और देखिए आपको यहाँ पर जो है क्लिक करना है आई पर। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए आपको देखने मिलेगा स्टोरेज एंड कैच, आपको इस पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको देखने मिलेगी कैच, आपको यहाँ पर इसको क्लियर कर देनी है। ठीक है, यहाँ पर इसको क्लियर करने के बाद अब यहाँ से आप बैक आएंगे। अब देखिए यहाँ से बैक आने के बाद करना क्या है, आपको सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और यहाँ से देखिए आपको सर्च पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करके आपको व्हाट्सअप यहाँ पर आप लोग जो है सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद यहाँ पर आप लोग इस तरह से क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि कोई अपडेट तो नहीं आ रहा। अगर अपडेट आ रहा होगा, सबसे पहले आप सभी यहाँ पर इसको अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद आप यहाँ से आप बैक आएंगे और बैक आने के बाद अब करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। जब आप इसको रिस्टार्ट कर लेंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद जब आप इसको दोबारा ट्राई करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वह फिक्स हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है कि जो भी आपके सामने वाला जो दोस्त है, अगर कोई आपको यहाँ पर वॉइस मैसेज सेंड करता है, कई बार ऐसा होता है, अगर आप चेक करोगे अगर वह सिर्फ 1 या 2-3 सेकंड का है तो इसका मतलब यहाँ पर सामने से कई बार गलती से भी वॉइस जो मैसेज होता है सेंड हो जाता है, जिसमें कि कोई आवाज़ नहीं होती है। अगर यहाँ पर जो वॉइस मैसेज है काफ़ी मतलब यहाँ पर जो है 3 मिनट का, 1 मिनट का, 30 सेकंड का, 10 सेकंड का, इस तरह से है, इसका मतलब सामने वाले ने कुछ ना कुछ उसमें बोलकर आपको सेंड किया है। अगर दोस्तों यह सब करने से आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आप उनको कहिए कि जो वॉइस मैसेज उन्होंने आपको सेंड किया है उनको एक बार वह खुद सुने। अगर उनको आवाज़ आती है तो फिर यहाँ पर आपको दोबारा फॉरवर्ड कर दें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि सामने वाले के माइक्रोफोन में कोई प्रॉब्लम रहती है, वहाँ से वे आपको जो है करके सेंड कर देते हैं, लेकिन जब उसमें जो आवाज़ है रिकॉर्ड ही नहीं होगी तो आपके सामने फिर यहाँ पर आवाज़ नहीं आती है और आपको लगता है कि आपके फ़ोन में कोई यहाँ पर ख़राबी है, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है। क्योंकि अगर कोई ग्लिच होगा या प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए आप यहाँ पर जो मैंने स्टेप बताए वह कर लेंगे और यह जो चीज़ें हैं यह आप लोग एक बार चेक करेंगे। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।